आपण पाहत आहात महाराष्ट्रातील नंबर वन चॅनल ॲक्शन महाराष्ट्र न्यूज न्यूज नमस्कार ॲक्शन महाराष्ट्र आपलं सगळ्यांचं स्वागत आहे हुसेन शहा बाबा दर्गा प्रवेशद्वारावरून बदनामी करणाऱ्यांना कोर्टात खेचणार माजी नगरसेवक ॲडव्होकेट आयूब शेख यांचा इशारा हजरत हुसेन शाह बाबा दर्गा ट्रस्टच्या लगत असलेल्या प्रवेशद्वाराचं काम सुमारे चार वर्षांपूर्वी पूर्ण करण्यात आलं होतं हे काम ट्रस्टच्या सर्वसाधारण सभेत एकमतानं ठराव मंजूर करून ट्रस्टींच्या पूर्ण सहमतीनं करण्यात आलं होतं मात्र अलीकडील महापालिका निवडणुकीत पराभव स्वीकारावा लागल्यानंतर ट्रस्टमधीलच एका ट्रस्टीकडून सोशल मीडियाच्या माध्यमातून माझी जाणीवपूर्वक बदनामी केली जात असल्याचा गंभीर आरोप माजी नगरसेवक तसेच दि मुस्लिम बँकेचे उपाध्यक्ष अॅडव्होकेट अयुब शेख यांनी केला आहे हुसेन शाह बाबा दर्गा मस्जिदच्या कमानीचं तसंच परिसरातील कॉन्क्रिटीकरणाचं काम पुणे महापालिकेमार्फत करण्यात आलं होतं या भव्य कमानीला साजेसं सा आणि शोभेल असं प्रवेशद्वार उभारावं असा निर्णय ट्रस्टने घेतला होता त्यानुसार सन दोन हजार बावीस मध्ये झालेल्या ट्रस्टच्या सर्वसाधारण सभेत तसा अधिकृत ठराव मंजूर करण्यात आला आणि नियोजनबद्ध पद्धतीने प्रवेशद्वाराचं काम पूर्ण करण्यात आलं मुळात पालिकेच्या निधीतून हे प्रवेशद्वार सध्या साध्या स्वरूपात उभारण्यात येणार होतं मात्र धार्मिक स्थळांच्या सौंदर्याला अनुरूप भव्य आणि प्रवेशद्वार असा, असा ट्रस्टचा एकमुखी निर्णय झाल्यानंतर त्यानुसार काम करण्यात या प्रवेशद्वारासाठी एकूण सहा लाख रुपयांचा खर्च अपेक्षित होता त्यामध्ये तीन लाख रुपये ट्रस्टकडून देण्यात आले तर उर्वरित तीन लाख रुपये आपण स्वतःच्या खिशातून खर्च करण्याचा निर्णय घेतल्याचं ॲडव्होकेट आयुब शेख यांनी स्पष्ट केलं या कामाबाबत कम, ट्रस्टमधील सर्व ट्रस्टी आणि सभासदांना संपूर्ण माहिती होती कोणती किती आणि कोणी किती रक्कम दिली याबाबत कोणताही संभ्रम नव्हता मात्र आज चार वर्षानंतर काही लोक जाणीवपूर्वक अपप्रचार करत आहेत महापालिका निवडणुकीत नागरिकांनी त्यांच्या मागे उभे न राहिल्याचा राग मनात धरून माझ्या विरोधात बदनामीकारक व्हिडिओ सोशल मीडियावर फिरवले जात आहे असा आरोप अयूब शेख यांनी केला आहे या प्रकारामुळे आपली सामाजिक प्रतिमा मलीन करण्याचा प्रयत्न होत असून या प्रकरणी संबंधितांविरोधात अब्रू नुकसानीचा दावा दाखल करण्याचा निर्णय घेतल्याचंही अॅडव्होकेट अयूब शेख यांनी सांगितलं सत्य परिस्थिती समोर असताना आणि सर्व कागदपत्रे उपलब्ध असताना केवळ राजकीय अकसातून बदनामी केली जात असल्याचं त्यांनी नमूद केलं आगामी बँकेच्या निवडणुकीत माझी प्रतिमा मलीन करण्याचा प्रयत्न याद्वारे करण्यात येत असल्याचा आरोपही अयूब शेख यांनी केला आहे दरम्यान यावेळी ट्रस्टचे सेक्रेटरी इम्रान बेग आणि कार्याध्यक्ष मुश्ताक शेख यांनीही या प्रवेशद्वाराचा खर्च आयुब शेख आणि ट्रस्ट यांनी केला आहे असं सांगितलं याबाबत ट्रस्टचे खजिनदार अजहर खान यांनी हे आरोप अॅडव्होकेट अयुब शेख यांच्यावर केले असल्यानं त्यांना याबाबत फोन करून विचारले असता याविषयी शेख यांच्याविषयी सविस्तर चर्चा करण्याची तयारी दर्शवली आहे महाराष्ट्र न्यूज पुणे हे पिछले दिन पहिले यहाँ के ट्रस्टी ने ये जो कमान के सिलसिले में एक स्टेटमेंट दिया था कि ये जो कमान है ये दरगाह और मस्जिद की कमान है और इसमें जमात ने तीन लाख रुपया इसमें जमात ने दिया है तो वो क्लियरेंस देने के लिए मैं यहाँ खड़ा हूँ मेरे साथ में जमात हुसैन शाह बाबा आ, ट्रस्ट और मस्जिद के तमाम ट्रस्टियाँ चेयरमैन है सेक्रेटरी है और तकरीबन तमाम ट्रस्टियान यहाँ मौजूद है तो ये उन्होंने जो एलिगेशन मुझ पर किया था वो एलिगेशन ये था कि जमात में ने इसको गेट बनाने में तीन लाख रुपया खर्च किए तो जनरल बॉडी के मेरे पास डॉक्यूमेंट है ये चीज़ें दो हजार में हुई है और अब चल रहा है दो हजार छब्बीस तो उन्होंने चार साल चुप बैठे और अभी ये कॉरपोरेशन का इलेक्शन में उनके आइडिया खड़ी थी बुरी तरह से वो हारी है कांग्रेस की टिकट पे तो वो चीज़ को मद्देनजर रखते हुए ये उन्होंने स्टेटमेंट दिया जनरल बॉडी की मीटिंग जो हुई थी वो छः आठ दो हज़ार बाईस को हुई और वो मीटिंग में ये तय पाया था कि कमान तो मैंने तकरीबन बीस बाईस लाख की लग, बना दी थी और ये कंक्रीट पच्चीस लाख रुपए का कर दिया था जो आपने आप इसमें बताएंगे और जमात की सहमति से हुआ था चेयरमैन साहब और ट्रस्टियान की तरफ से ये मैं गेट बना रहा था सादा पतरे का जो कॉरपोरेशन के पैसे से बन सकता था लेकिन कमान इतनी शानदार थी कि ये कमान 30 साल से यहाँ के लोगों की डिमांड थी क्या हज़रत हुसैन शाह बाबा दरगाह मस्जिद ट्रस्ट के नाम से एक शानदार कमान यहाँ हो और वो कम करने का वो कमान बनाने का काम अल्लाह ताला ने हमारे हाथ से ही लिया है तो उसमें इन्होंने अननेसेसरी मेरा कैरेक्टर एसोसिनेशन करने के लिए मुझे बदनाम करने के लिए क्या इसमें तीन लाख रुपए जमात ने डाले जबकि वो खुद ये जनरल बॉडी में मौजूद थे मैं आपको रिकॉर्ड दिखाता हूँ ये उनकी साइन है और उन्होंने ये साइन दिया है और वो मीटिंग में मैं भी मौजूद था ये उनका खुद का नाम है आज़र खान उनकी साइन है उसके नीचे मेरा नाम है एडवोकेट आयुब शेख मेरी साइन तो ये जनरल बॉडी में ये ठहराव पास हुआ है और इसमें क्लियर कट लिखा है कि तीन लाख रुपये जे जे एस ट्रेडर्स को जमात की तरफ से दिए जाएंगे और तीन लाख रुपए अयुब भाई जे एस ट्रेडर्स को अपने पर्सनल पैसे देंगे और मैंने जो चेक दिया उसका नंबर दिया ज़ीरो जीरो फोर नाइन एट डेटेड छः ग्यारह दो हज़ार बाईस और ये चेक पास हुआ जे एस ट्रेडर से आप बात कर सकते हैं ये कमान शानदार बनने के बाद ये गेट शानदार चाहिए था लेकिन बजट उतना मौजूद नहीं था और बाईस में हमारा टर्न ओवर ख़त्म हो रहा था कॉरपोरेशन का तो गेट सबको अच्छा चाहिए था कमान के हिसाब से तो छः लाख रुपए का गेट ये बनाया गया जमात ने जेस ट्रेडर्स को लाया था तीन लाख रुपए जमात ने दिए तीन लाख रुपए मैंने पर्सनल अपने किया तो कोई एलिगेशन इसमें लगाने का उनके पास नहीं था मैं आज पूना शहर में पिछले चालीस साल में सामाजिक काम करता हूँ बैंक में मैं वाइस चेयरमैन हूँ मुस्लिम बैंक में बत्तीस साल से डायरेक्टर हूँ हाजी गुलाम ट्रस्ट का मैं ट्रस्टी रहा हूँ तकरीबन आठ लाख स्क्वायर फीट मैंने वहाँ कंस्ट्रक्शन का काम किया किसी ने आज तक मुझ पर उंगली नहीं उठाया और ये बेवकूफ़ आदमी ये मेरे नाम से तीन लाख रुपए की बात कर रहा जबकि सब झूठ बात है मेरे पास पूरे सबूत है मेरे पास ये जनरल बॉडी का ठहराव है उनकी खुद की साइन है मेरे पास ये तमाम ट्रस्टियान यहाँ मौजूद है इनमें से कुछ ट्रस्टियान भी बात करेंगे और अच्छे से ये काम करेंगे कि भाई आने वाले दिनों में भी हम अच्छा काम करेंगे हमको किसके ऊपर एलिगेशन लगाने का नहीं है इन्होंने हमेशा कॉम के खिलाफ जाके अफसर भाई जैसे आदमी को 2007 में अफसर भाई के खिलाफ काम करके सात ऑटो से इस इलाके से हराया है। तो तुम क्या कहो की हमसे बात करते हो उसका बोलता धनी पीछे का कोई दूसरा है हमारे बैंक के इलेक्शंस है उसमें मुझे बदनाम करने के लिए षड्यंत्र रचने के लिए ये चीज़ें बोली है मैं उनको ओपन चैलेंज करता हूँ कि मेरे पास ये डॉक्यूमेंट है कोई भी आए मुझसे बात करे मैं कर सकता हूँ इसमें कोई भी जमात की गलती ना आयुब शेख की गलती आहे शुक्रिया तीन नगरसेवक होते काय नाही आम्ही अनेक काम या ठिकाणी आम्ही केलेले आहे हाऊसिंग बोर्डाची जी मशीद आहे मुस्लिम समाजाची तिथं पार्किंग नव्हतं आपण हाऊसिंग बोर्डाच्या अडीच गुंठे जागा त्या पार्किंगला घेतली आणि आज आपण जाऊन बघू शकतो तिथं चाळीस बाय ऐंशीचं मी हॉल बांधलेला आहे त्या हॉलमध्ये आय टीमधे शिकणारे मुलं लोकं राहतात त्याच्यानी त्या, त्या मशिदीला उत्पन्न होतं असे अनेक काम आहे पंचशी नगरचा विहार पूर्णपणे रिनोवेट करून दिलेलं आहे असे अनेक कामं आम्ही या ठिकाणी केलेले आहे आमच्याकडे इथं लंगर लागतं आमच्याकडे इथं उरूस होतं प्रत्येक वेळा आम्ही हिरारीने त्याच्यात भाग घेतो आणि आम्ही सगळे ट्रस्टी एकत्र असतो हा राजकारण करतो लोकांच्या कॅरेक्टर असासिनेशनचं काम करतो पंचवीस वेळा पक्ष बदललेलं आहे अफसर व्हायच्या वेळेला दुसऱ्या बरोबर काम केलं सात मतांनी आपला तो समाजाचा माणूस नव्हतं का का पाडलं तुम्ही आज तुम्हाला स्वतःला स्वतःची बायको पडती म्हणून व्यका होता जो माणूस सात मतांनी पडतो तुमच्या कर्तृत्वामुळे तुमच्या घाणडा याच्यामुळे राजकारणामुळे आणि हा विषय चार वर्षापूर्वी संपलेला आहे चार वर्षानंतर त्यांनी आज हे व्हिडिओ काढायची काय गरज होती त्यांना जर काढायचं दोन हजार बावीस लाच करायचं त्यावेळेला ताकद नव्हती ना बायकोला उभं करायचं होतं आज बायकोच्या बरोबर समाज नव्हता कारण समाज तुमच्या बरोबर नाहीच आहे त्यामुळे तुम्ही हे चार वर्षानंतर हा विषय काढला तर त्यांना मी हिरिजचे कायदेशीर नोटीस देणारे डेफिमेशनचे त्यांच्यावर केस फाईल करणारे समझू घयाव हितर आम चाहे कैरेक्टर असोसिनेशन च काम के तो कदापि समाज पोड़ना नहीं आम्मीपन छोड़ना, छोड़ना धन्यवाद असलाकम तो जैसे कि मैं मेरा नाम इमरान अहमद बेग मैं जी दीमुसन जमा ट्रस्ट का सेक्रेटरी हूँ और आप लोग अगर देख सकते हो तो इस समय ट्रस्ट के सभी मौजूदा ट्रस्टी जैसे कि हमारे चेयरमैन साहब है वाइस चेयरमैन चेयरमैन महमूद मुनीर खान है वाइस चेयरमैन मंसूरी सैयद है मुश्ताक भाई है वाइस चेयरमैन कार्याध्यक्ष रज्जाक भाई सैयद है उसके साथ साथ कार्याम भाई, भाई शेख समान अनिश भाई तांबोली है और ये मौजूदा सभी ट्रस्टी है तो यहाँ पे आज जो अयुब भाई के मसले से जो यहाँ पे आज ये जो आज वीडियो बनाने की नौबत आई इसके पीछे की वजह ये है कि देखिए समाज में काम करने के लिए अच्छे नेतृत्व तो आना बहुत जरूरी रहते हैं अच्छे लोगों की समाज को जरूरत भी उसी तरह से जैसा अच्छे नेतृत्व अच्छे लोगों की समाज को जरूरत भी रहती है और ऐसे लोगों के साथ में काम करना और उनके ऐसे लोगों के साथ में खड़े रहना ये ट्रस्ट का अहम काम है और ट्रस्ट सभी ट्रस्टियन की जिम्मेदारी भी है जैसे कि आयु भाई ने बताया कि ये जो कमान का मुद्दा था ये कमान में तकरीबन 20 से 22 लाख रुपए ये जो फ्लोरिंग है अगर आप फ्लोर बनने के पहले अगर आपकी यहाँ का सिचुएशन देखते तो ये पूरा कीचड़ से भरा हुआ रहता था यहाँ पे लोगों को जुम्मा में नमाज के लिए गाड़ी लगाने का प्रॉब्लम पीछे अगर कोई प्रोग्राम रहेगा तो अंदर जाने का प्रॉब्लम ऐसे कई सारे प्रॉब्लम थे जो समाज के प्रॉब्लम थे ट्रस्ट के प्रॉब्लम थे और इतना बड़ा बजट अगर हम लोग जमात के पैसों से खर्चा करेंगे तो फिर उसमें जमात को भी ये जवाब देना पड़ेगा कि पचास लाख रुपये अगर हम लोग सिर्फ कमान और फ्लोर के लिए खर्चा करेंगे तो ये पैसा जमात का है और हम लोग ये चीज़ों में जो मतलब इसके अंदर वर्क नहीं है कि हम लोग इतना खर्चा करें तो ऐसे नेतृत्व तो जो है जैसे आयु भाई शेख कि इन्होंने ये इतनी बड़ी कमन आज अगर आप मौजूदा हालात देखेंगे तो किसी ने अगर चेंबर का जकन भी चेंज किया तो उसे पचास फोटो लेके वायरल कर देंगे लेकिन इतनी बड़ी कैमान बनाई है इतना बड़ा फ्लोर बताया आप वाह शख्स हो आप न्यूज रिपोर्टर हो आप अगर मुझे कहीं पे एक वर्ड भी अगर आई भाई के नाम से लिखा हुआ दोगे तो मैं ट्रस्ट का राजीनामा दे दूंगा तो ये ऐसे लोगों की ट्रस्ट को और समझ को जरूरत है की जिनके दायत बोलते एक जानत है इनके अंदर की मैं खर्च कर रहा हूँ मेरा नाम की जरूरत नहीं है इतने बड़ा आस्थाना है यहाँ हेमंत लाले का पुनः बहुत बड़ा आस्थाना है और ये आस्था के ऊपर अगर मेरा नाम लगे इतनी बड़ी मेरी शख्सियत नहीं है ऐसे भाई खुद के वर्ड है आज अगर हम देखेंगे पचास लाख अगर काम किया हुआ है तो किसी ने बाहर मार्बल के फ्लोर में खुद के नाम की बड़ी पार्टी लिया जो सालों सालों न पीढ़ी ना पीढ़ी लोगों ने देखे रहते लेकिन भाई की वो सब सोच नहीं है रहा सवाल वो तीन लाख के मुद्दे का तो जब ये गेट बन रहा था तो उस समय इन्होंने जो प्रपोजल लेके किया तो पतरा गेट का था और अब अगर आप पीछे अगर वो कमान देखोगे इतनी आलिशान मस्जिद की जो इतनी आलिशान कमान बनी हुई है वो कमान के ऊपर पतरा गेट वो कैसा दिखता है और अभी जो मौजूदा गेट है वो कैसा दिख रहा है फर्क आपके सामने है रहा सवाल खर्चे का अगर सात लाख रुपया खर्चा आया हुआ है तो ट्रस्ट ने उसमें तीन लाख रुपये दिए हुए और तीन लाख रुपये जो है वो ने और एक लाख रुपये उन्होंने कंसेशन किया था बराबर एक लाख रुपये जो जे स्टर्डर उन्होंने कंसेशन किया था और तीन लाख रुपये आयुबाईन दिए थे मैं पूछना चाहूंगा ऐसे लोगों से की आज आपके अगर त्यांनी ते स्व खर्चाने दिले होते त्यांनी तीन लाख रुपये स्वतःच्या खर्चाने दिले होते दोन हजार बावीस ला त्यांचा ट्रेनवर संपलेला होता तरी सुद्धा त्यांनी त्यांनी स्व खर्चातून ते तीन लाख रुपये दिले मी हा प्रश्न समाजातल्या प्रत्येक व्यक्तीला विचारू इच्छितो कि जर तुमची मान मासिक उत्पन्न पाच लाख असतील दहा लाख असतील किंवा तुमचं वार्षिक उत्पन्न एक करोडच्या आसपास असतील मी तुम्हाला गणपणवर हे ठरवू शकत नाही की तुम्ही एक करोड रुपये कामा तुम्ही पन्नास लाख रुपये लावा ती तुमची दानात असवी लागते ते तुमच्यामध्ये ते हुनर असावं आणि तुमच्या मन असावं लागतो की ह्या मजिदीसाठी मला खर्च करायचा आहे असं तो खर्च करून सुद्धा तिथं माझं नाव नाही लावायचं आहे हे खूप मोठ्या व्यक्ती आणि खूप असे ना कर्तृत्व व्यक्तींचं काम आहे तर असं कुणाचंही कोणी उठून बोलत ना कॅरेक्टर असेशन करणं कुणाचं कॅरेक्टरला मलिन करणं

तीन लाख रुपए ट्रस्ट ने जनरल बॉडी मीटिंग लेकर जमाती के मेंबर के मंजूर से दिए और उसके बाद में जो तीन लाख रुपये एक लाख रुपए जे ट्रेडर ने कंसेशन दिया डिस्काउंट किया था और तीन लाख रुपए अयू भाई शेख इन्होंने वही जी बी मीटिंग में उनके जरिए से उनके खुद के अकाउंट से चेक दिया था और ऐसा ये विषय था लोगों के गलत फई में कुछ लोग फैला रहे हैं कि तीन लाख रुपए अयू भाई ने अयू भाई ने यहाँ पर कुछ अमन बनाया नहीं गेट नहीं बनाया और उन्होंने गेट बनाने का ये दिया है लेकिन यह वस्तु स्थिति है कि उन्होंने तीन लाख रुपए दिए थे और तो उसने तीन लाख रुपए दिए थे ये वस्तु स्थिति है वैसे आई भाई ने आज तक बहुत सारे लोगों को एजुकेशन के जरिए से बोलो और हॉस्पिटल के जरिए से बोलो या और भी कई महिलाओं को और बचत करके से बहुत हज़ारों लोगों को मदद किया है लेकिन कभी उन्होंने उनका नाम कभी किधर किया नहीं ऐसे हज़ारों लोगों बच्चियों को लोग एजुकेशन में मदद करते हैं बच्चों को स्टूडेंट में फीस के लिए मदद करते हैं लेकिन कभी उन्होंने अपना नाम कभी किधर लगाया नहीं ऐसे ही एक खिदमतार ऐसे इंसान को अगर कोई आ, उसका कैरेक्टर असिस्टेंट करता रहेगा तो वो गलत बात है और मैं ये कहूँगा कि अगर तस्ट के नाम से अगर कोई गलत फाइवी फैला रहा है तो वो होशियार रहे कि हम इसके आगे बच्चे बैठेंगे नहीं और इसके बारे में कानूनी कार्रवाई करेंगे जहाँ से हम आप उनको बताना चाहते हैं सत्य बी बगत रहा एक्शन महाराष्ट्र न्यूज़